तो चलो फिलहाल इस एग्जॉस्ट के साथ थोड़ा सा रफ राइड किया जाए भाई, थोड़ा सा करेंगे, ज़्यादा नहीं, ठीक है। अभी आहिस्ता आहिस्ता चलता हूँ भाई, साउंड एकदम चेक करो भाई। ओए ओए व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल चाल है आप सभी लोगों का। वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। तो गाइस आज की ब्लॉग धमाकेदार होने वाली है भाई। अपने साथ है पल्सर विदाउट एसी प्रोजेक्ट के साथ, भाई मज़ा आ जाएगा भाई। आज राइड करके आज थोड़ा सा कलाहाट के साइड जाएंगे, बढ़िया सा एकदम राइड करेंगे। बस एक ही दिक्कत है भाई, पुलिस वगैरह ना पकड़े। कोई बात नहीं, पुलिस वगैरह तो नहीं पकड़ेगा, आराम आराम से जाएंगे जहाँ पर पुलिस वगैरह रहेगा। तो फिलहाल अभी चलते हैं भाई, शाम होने वाला है, उतना अच्छा खासा क्वालिटी भी नहीं आएगा, फिर आते आते शाम हो जाएगा। कोई बात नहीं, अभी फिलहाल थोड़ा सा सन वगैरह है तो भाई चलते हैं भाई। अभी साउंड सुन लिया भाई, भाई सब बैक फायर के साथ स्टार्ट भाई। भाई साउंड एकदम चेक करो भाई। ओए ओए तो चलो फिलहाल इस एग्जॉस्ट के साथ थोड़ा सा रफ राइड किया जाए भाई, थोड़ा सा करेंगे, ज़्यादा नहीं, ठीक है। मज़ा आ गया भाई। पुलिस वाला है भाई सामने। अभी साउंड को कैसे कम करूँ, धीरे धीरे चलता हूँ, साउंड भी उतना नहीं आएगा। पुलिस अगर ना भी रहेगा ना, वहाँ पर तो रहता ही रहता है, मुझे पता है। जितना साइड में बैठे रहते हैं, अगर साउंड सुनता, अगर भाई मैंने 3 नंबर या 4 नंबर गियर पे मैंने खींचा, तुरंत आ जाएगा भाई। अभी पकड़ के फिर गाड़ी सीरीज नहीं गाड़ी सीरीज तो नहीं कर सकता है, लेकिन फ़ाइन तो बहुत बढ़िया मारेगा, इतना कह सकता हूँ भाई। फ़ाइन बहुत बढ़िया मारेगा। अभी आहिस्ता आहिस्ता चलता हूँ भाई, साउंड उतना भी नहीं आ रहा भाई। भाई पुलिस गाड़ी हो या, अबे भैया क्या बंदा है भाई, ना हॉर्न मारा ना कुछ भाई, एकदम से साइड से जा रहा है। अभी टच हो जाता भाई, लिटरली बता रहा हूँ, अभी टच हो जाता यार भाई। मैं जा रहा हूँ एकदम धीरे धीरे 40 पे। चलो यार फिलहाल इनको छोड़ो भाई, मैं अभी क्रॉसिंग करता हूँ भाई, मुझे उस साइड जाना है। चलो फिलहाल अभी चाय वगैरह पीता हूँ यार, फिर निकलता है भाई। ब्रिज पे थोड़ा रुकेंगे, उसके बाद घर चलेंगे। चलो भाई अभी निकलते हैं भाई। फिलहाल यार आज कलाघाट ब्रिज में नहीं रुकेंगे भाई यार, आज थोड़ा मन नहीं कर रहा यार, आज नहीं रुकूंगा भाई, आज थोड़ा भगाऊंगा भाई ब्रिज पे।
फायर निकल रहा है यार, मज़ा आ रहा भाई। ये सब बैक फायर सुन के मज़ा आती है यार, लिटरली बताऊँ यार, साउंड से ज़्यादा मेरे को अच्छा लगता है बैक फायर। चलो भाई थोड़ा सा लेफ्ट साइड में रुकता हूँ, एक चीज़ खरीदना है जो कि मैं दिखाऊंगा नहीं आप लोगों को क्योंकि ये थोड़ा सा पर्सनल है। चलो भाई प्राइवेट चीज़ ले लिया, प्राइवेट चीज़ें दिखाना नहीं चाहिए, स्ट्राइक गिर जाएगा भाई, इसीलिए नहीं दिखा रहा हूँ भाई। एक काम करता हूँ, लोगों दिमाग लगाता हूँ, देखो जैसे ही सामने रेड सिग्नल है अभी दिमाग लगाता हूँ, देखो भाई दिमाग इसको कहता है लाडले, इसको कहता है दिमाग। देखो गाइस जैसे रेड सिग्नल हो जाता है इधर से निकल लूँगा भाई, इधर से निकल लूँगा भाई मैं। इधर से निकलने के चक्कर में भाई पुलिस ना पकड़ ले मेरे को। देखो भाई मैं अभी निकल लिया इधर से अभी निकल गया भाई। देखो भाई कोई सिग्नल भाई तोड़ दिया मैंने, कहाँ यार कहाँ तोड़ा भाई मैंने, हो गया सिग्नल पार भाई। चलो आग निकल रहा है भाई, सब देख रहा है। यहाँ तो जाम नहीं रहता है, आज जाम क्यों है भाई। सो फिलहाल गाइस अभी घर आ चुके हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में ऐसे धमाकेदार ब्लॉग के साथ। तो गाइस फिलहाल मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, लव यू ऑल गाइस।